نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز، متعدد ایام سے مسلسل چل رہے سلسلے اصلاحی بیان کے تحت آج مجھے یہ عنوان دیا گیا کہ حجت الوداع سے واپسی پر حضرت جبریل علیہ السلام کی آمد اور حدیث جبریل کی تشریح. سب سے پہلے تو میں اس مبارک سلسلے اصلاحی بیان کے جو ذمہ دار حضرات اور جو سرپرست اور ان حضرات کو جو مفید مشوروں سے نوازتے رہتے ہیں، میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی ہمت افزائی اور حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ ایک ایسے وقت میں یہ کام شروع کیا کہ جبکہ بالمشافہ یہ کام رک چکا تھا، مساجد میں صرف نمازیں ہو رہی تھی اور کسی بھی طرح کی تبلیغ اور اصلاح وغیرہ کی جتنی بھی صورتیں اور شکلیں ہیں وہ سب ایک حد تک ماند پڑ چکی تھی. ایسے زمانے میں یہ کام شروع کیا گیا اور اس سے اللہ تعالیٰ کے بے شمار بندوں کو فائدہ حاصل ہوا. تو اس کام کو جاری رکھا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام کو قبول بھی فرمائے اور اس کے فیض کو عام و تام فرمائے. سب سے پہلے تو میں آج کے جو عنوان مجھے دیا گیا ہے میں اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. جیسا کہ اشتہارات میں آپ نے پڑھا ہوگا اور ابھی میں نے خود بیان بھی کیا کہ مجھے یہ عنوان دیا گیا کہ حجت الوداع سے واپسی پر حضرت جبریل علیہ السلام کی آمد اور حدیث جبریل کی تشریح. تو اس عنوان سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب حجت الوداع سے واپسی ہوئی تو واپسی کے فوراً بعد یہ واقعہ پیش آیا، یا تو راستے میں آیا ہوگا یا مدینہ پہنچ کر فوراً پیش آیا ہوگا اور وہیں پر حضرت جبریل علیہ السلام کی تشریف آوری ہوئی ہوگی اور حضرت جبریل علیہ السلام کے اس طرح سے کچھ سوالات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے گئے ہوں. یہ بظاہر عنوان سے معلوم ہوتا ہے لیکن حقیقت یہ نہیں ہے، حقیقت الگ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حجت الوداع سے واپسی کے بعد کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد یہ واقعہ پیش آیا ہے. جیسا کہ سیرت کی کتابوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 13 ذی الحجہ کو مدینہ سے واپس ہوئے اور منیٰ سے واپس ہو کر مدینہ کی طرف چل پڑے، اور ان دنوں میں مکہ سے مدینہ کا جو سفر تھا وہ تقریباً 7 دن کا تھا. تو اس اعتبار سے ایک ہفتے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ تشریف لے آئے اور پھر کچھ دن گزر جانے کے بعد
سن ہجری 10 یہ بھی ختم ہوا اور پھر محرم سے سن ہجری 11 شروع ہوا اور اسی سال ربیع الاول کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. انہی عرصے میں یہ واقعہ پیش آیا ہے. اب حضرت جبریل علیہ السلام کا اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لانا اور یہ سوالات کرنا یہ کب ہوا ہے, تو اس سلسلے میں روایتوں میں کوئی خاص تاریخ مہینہ بتلایا نہیں گیا ہے. البتہ بعض روایتوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کے بالکل آخری ایام میں یہ واقعہ پیش آیا ہے. چنانچہ یہ شارحین نے بیان کیا ہے کہ جب جتنے احکام آنے تھے وہ آ گئے, تمام احکامات جب آ چکے تو بالکل اخیر میں حضرت جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کچھ سوال پیش کیے. اور اس بالکل اخیر میں آنے کا مقصد اور اس کا فائدہ یہ تھا کہ جب دین اسلام کے تمام احکام آ چکے اور اب کوئی نیا حکم آنے والا نہیں, تو حضرت جبریل علیہ السلام کو کچھ ایسے سوالات دے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا گیا کہ حضرت جبریل سوال کریں گے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب عطا فرمائیں گے, اور وہاں حاضرین میں صحابہ کرام ان سوال و جواب کو سنیں گے, تو جس کے نتیجے میں پورے دین کا خلاصہ صحابہ کرام کے سامنے آ جائے گا, اور اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ اب اس کو محفوظ رکھنا آسان ہو جائے گا, اور اب جو احکام ان سوال و جواب میں بیان کر دیے گئے ان میں سے کسی کے منسوخ ہونے کا احتمال باقی نہیں رہے گا. تو گویا کہ ہم آسان الفاظ میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام احکامات کا دور کروانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس طرح سے سوال لے کر آئے تھے. اب ایک اور بات ہم سمجھتے چلیں, تو یہ بات اور یہ حدیث اور کھل کر ہمارے سامنے آ جائے گی کہ جیسے آپ نے قرآن کریم کی آیات کے ضمن میں علماء کرام سے بات سنی ہوگی کہ قرآن کریم کی بعض آیتوں کا شان نزول ہوتا ہے کہ کوئی خاص واقعہ پیش آیا تو اس واقعے پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے قرآن کریم کی کوئی آیت نازل ہوتی ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ فلاں واقعہ اس آیت کریمہ کا شان نزول ہے یا سبب ہے نازل ہونے کا. تو اسی طرح سے احادیث کا بھی شان ورود ہوتا ہے, احادیث کا شان ورود ہوتا ہے کہ کبھی کبھار کوئی ایسا واقعہ پیش آ جاتا ہے کہ جس واقعے کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اصلاح کے لیے یا اس کی تائید کے لیے کوئی جملہ ارشاد فرماتے ہیں, اس واقعے کو حدیث کا شان ورود کہتے ہیں. یہاں پر یہ جو واقعہ پیش آیا جو انشاءاللہ بہت جلد میں آپ کے سامنے پوری حدیث ترجمے کے ساتھ پڑھ کر سناؤں گا, تو یہ جو واقعہ حضرت جبریل علیہ السلام کی آمد کا ہے اس کا شان ورود محدثین نے بیان کیا ہے, وہ یہ ہے کہ قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی تھی کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم کہ اے ایمان والو تم ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ اگر وہ تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگ جائیں. اس آیت کریمہ کے نزول کے ذریعے سے صحابہ کرام کو روک دیا گیا تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے
हर चीज के बारे में सवाल न करे, गैर जरूरी सवालात से रोका गया था, जिससे सहाबे इकराम बहुत मोहतात हो गए थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात करने से डरते थे। सहाबा की जमात थी, मुकद्दस जमात थी, जो हुक्म दिया जाता उस पर मुकम्मल तौर पर अमल करते, तो इसलिए जब रोका गया तो बहुत डर गए। तो अब यहाँ एहतियात इस दर्जे का सहाबा ने शुरू कर दिया कि जो चीजें पूछने की होती और जिसके बारे में पूछना सही होता तो उनके बारे में भी सवाल करने से वो लोग रुक गए थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्रील अलैहि सलाम को भेजा और जरूरी सवालात उनको दिए कि तुम पूछो, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके जवाब देंगे, ताकि सहाबा को मालूम हो जाए कि देखो ऐसे जरूरी मसाइल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जाता है। और ये बात भी कुरान करीम ने बयान की है कि फसअलु अहलत दिक्री इन कुंतुम ला तअलमून, कि अगर तुम न जानते हो तो जो जानने वाले हैं उनसे सवाल करो। तो ये वाकया शाने वरूद में है कि इस वजह से हजरत जिब्रील अलैहि सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा है। कबल इसके कि मैं हदीस पढ़कर सुनाऊं और उसका तर्जमा करूं, उससे पहले हमें इस हदीस का मकाम और उसकी अहमियत मालूम हो जानी चाहिए कि ये कोई मामूली हदीस नहीं। वैसे कुरान करीम की कोई आयत मामूली नहीं होती और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान जो है वो मामूली नहीं होता, लेकिन बसा औकात माना और मतलब और उससे निकलने वाले अहकाम के एतबार से जैसे बाज आयतें जामे होती हैं और दिगर आयतों के मुकाबले में उसका मकाम बुलंद होता है, तो इसी तरह से अहादीस में भी बास अहादीस अपने माना मफहूम और उससे निकलने वाले अहकाम के एतबार से दीगर अहादीस के मुकाबले में बुलंद दर्जे की होती हैं। चुनांचे ये हदीस भी ऐसी ही है। इनके सिलसिले में और इस हदीस के बारे में मुहद्दिसीन किराम ने क्या कुछ फरमाया है, नमूने के तौर पर दो तीन बातें नकल करता हूँ। चुनांचे अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जैसे सूरतुल फातिहा को उम्मुल कुरान कहा जाता है, इस वजह से कि कुरान करीम के तमाम मजामीन को खुलासे के तौर पर वो अपने अंदर लिए हुए है और इस वजह से उसको उम्मुल कुरान के कुरान की जड़ और कुरान का खुलासा कहा जाता है। तो ये हदीस भी इस बात के लायक है कि इसको उम्मु सुन्नह करार दिया जाए कि तमाम अहादीस के मजामीन को वो अपने अंदर शामिल किए हुए। इसी तरह से कादी अयाज अल मालिकी रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुहद्दिस और उन्होंने हदीस की किताबों की कई शुरुहात लिखी, वो फरमाते हैं इस हदीस के बारे में कि ये हदीस जाहिरी और बातिनी इबादात के अहम तरीन उमूर जैसे ईमान आमाल अखलाक वगैरह अपने अंदर लिए हुए है, इसलिए ये कहा जा सकता है कि शरीयत के तमाम अहकाम इसी एक हदीस ही से निकलते हैं। इसी तरह से इस हदीस के अंदर बहुत सारी अहम तरीन चीजों को बयान कर दिया गया है, जैसे कि अगर देखा जाए तो तालिब इल्म के आदाब वो भी बयान कर दिए गए कि कोई शख्स इल्म हासिल करना चाहता हो तो वो क्या आदाब इख्तियार करे। इसी तरह से इस हदीस में आलिम के अपने तलबा के साथ क्या आदाब होने चाहिए उसको भी बयान कर दिया गया। इसी तरह से इसमें अकाइद को भी बयान किया गया है, आमाल जाहिरी को और आमाल बातिनी को भी बयान किया गया है और कयामत को भी, अलामत कयामत को भी बयान किया गया है। तो इस एतबार से एक हदीस है, लेकिन एक हदीस के अंदर इतनी सारी चीजों को जमा कर दिया गया है, इसलिए इस हदीस का मकाम बहुत बुलंद है। और यही वजह है कि कई मुसन्निफीन ने जिन्होंने हदीस की किताबें लिखी है तो उन्होंने अपनी किताब का आगाज इस हदीस से किया है। अब मैं आपके सामने हदीस पढ़ता जाता हूँ,
और उसका तर्जमा पेश करता हूँ। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है और इसको मिश्कात में भी बयान किया गया है। عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم استلى علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حضرت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بيان فرماتے ہیں कि हम एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। इसी अस्ना में एक आदमी हमारे पास आया कि जिसके कपड़े बहुत ही सफेद थे और बाल इंतहाई सियाह थे और उस पर सफर के आसार नजर नहीं आते थे और न ही हम में से कोई उसको जानता था। حتى جلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه یہاں تک کہ وہ شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گیا اور دو زانو ہو کر بیٹھا اور اپنے دونوں زانو کو نبی کریم اپنے دونوں گھٹنوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں سے ملا دیا اور اپنے دونوں ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ران پر رکھ دیے۔ وقال یا محمد اخبرنی عن الاسلام اور اس نے پوچھا اے محمد تم مجھے اسلام کے بارے میں بتلائیے۔ قال الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت ان استطعت اليه سبيلا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور گواہی دو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو اور اگر استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرو۔ قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اس نے کہا صدقت کہ تم نے سچ کہا، ہمیں تعجب ہوا کہ وہ سوال بھی کرتا ہے اور پھر آپ کی تصدیق بھی کرتا ہے۔ قال فأخبرني عن الإيمان، اس نے پھر سوال کیا کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتلائیے۔ قال ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو اللہ پر ایمان لائے، فرشتوں پر ایمان لائے، کتابوں پر ایمان لائے، رسولوں پر ایمان لائے، قیامت کے دین پر ایمان لائے، اور وَتُؤْمِنَ بِالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ اور ایمان لا اچھی اور بری تقدیر پر۔ قال صدقت، اس نے کہا کہ آپ نے سچ کہا۔ قال فَأَخْبِرْنِي عَنِ الْإِحْسَانِ، اس نے سوال کیا کہ آپ احسان کے بارے میں مجھے بتلائیے۔ قال أَن تَعْبُدَ اللَّهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح سے کرو کہ گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر تم اسے نہیں دیکھ سکتے تو یقیناً وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ قال فأخبرنی عن الساعة، اس نے سوال کیا کہ قیامت کے بارے میں مجھے بتاؤ۔ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ مسئول کے متعلق سائل سے زیادہ میں نہیں جانتا۔ قال فأخبرني عن اماراتها، نبی کریم صلی اللہ حضرت جبریل نے پوچھا کہ مجھے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں خبر دیجئے۔ قال ان تلد الامۃ ربتها وان ترى الحفاۃ العراۃ العالۃ رعاء الشاء يتطاولون في البنيان۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باندی اپنی مالکہ کو جنم دے گی، اور یہ کہ تم
नंगे पांव, नंगे बदन, तंग दस्त, बकरियों के चरवाहों को बुलंदो बाला इमारतों की तामीर करते हुए और उन पर फखर करते हुए देखोगे। قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر اتدري من السائل قلت الله ورسوله اعلم قال فانه جبريل اتاكم يعلمكم دينكم। حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں تھوڑی دیر اسی حضرت عمر فرماتے ہیں کہ پھر وہ شخص چلا گیا پھر میں تھوڑی دیر اسی سوچ میں मैं इसी सोच में डूबा रहा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा कि उमर क्या तुम जानते हो कि सवाल करने वाला कौन था? तो मैंने जवाब दिया कि अल्लाह और उसका रसूल ज्यादा जानता है। आपने फरमाया कि वो जिब्रील थे जो तुम्हारे पास आए थे ताकि तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाए। ये मैंने पूरी हदीस तर्जमे के साथ आपकी खिदमत में पेश की है। अब हम इनमें से एक एक चीज को लेकर समझते हैं। सबसे पहले हदीस की बिल्कुल शुरू में जो वाकया हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया उसमें आपने ये देखा कि हजरत उमर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस मजलिस का नक्शा हमारे सामने रखा, एक मंजर पेश किया कि सहाबे इकराम की मजलिस लगी हुई है, अचानक एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आता है। ये अजनबी शख्स और इसके अंदाज से अजनबियत झलक रही है और बड़े ताज्जुब वाले काम वो अंजाम देता है जिससे सहाबे किराम हैरत में पड़ जाते हैं। चुनांचे हजरत उमर फरमाते हैं कि एक ऐसा शख्स आया कि उसने सफेद कपड़े पहने हुए थे और उसके बाल बिल्कुल काले थे और उसके ऊपर सफर के कोई निशान नहीं थे और न ही हम में से कोई शख्स उसे जानता। आमतौर से यह होता है कि कोई शख्स जो अजनबी हो वो जब सफर में से आता है, दूर दराज का सफर तय करके जब आता है तो उसके कपड़े मैले हो जाते हैं, खास करके उस जमाने में जबकि ऊंटों पर और जानवरों पर सवारियां होती, पैदल चलना होता तो रास्ते की मिट्टी और गर्दो गुबार इतना ज्यादा लग जाता कि कपड़े जो है वो बिल्कुल मैले कुचेले हो जाते और वही गर्दो गुबार बाल में घुस जाता जिससे बाल बिखर जाते और कोई भी शख्स देखकर पहचान सकता है कि ये शख्स जो है वो तवील सफर करके आया है। लेकिन ये शख्स ऐसी हालत में है कि कपड़े बिल्कुल सफेद हैं और बाल बिल्कुल सियाह हैं, तरोताजा हैं, तो ऐसा तो लगता नहीं है कि ये सफर करके आया हो। सफर के कोई निशानी जो है उसके ऊपर जाहिर नहीं हो रही और दूसरा ये भी नहीं कि वो यहाँ का मकामी हो, इसलिए कि फरमाते हैं कि हम में से कोई शख्स उसको पहचानता नहीं था, सभी समझ रहे थे कि ये एक अजनबी शख्स है। ऐसा ये अजनबी शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आता है, फिर आकर वो भी कुछ ताज्जुब खेज अंदाज में बर्ताव करता है कि आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सीध में बैठ जाता है। शारहीन बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जानू बैठे हैं जैसे कि हम नमाज के अंदर कादे की हालत में बैठते हैं। अब वो शख्स भी आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सीध में बैठ जाता है और सीध में बैठकर अपने घुटनों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के सीध में लेकर आता है और इतना करीब कर देता है कि बाज़ रिवायात से मालूम होता है कि गोया के अपने घुटनों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से मिला दिया। और फिर यहाँ जैसे रिवायत में अल्फाज है कि अपने दोनों हाथों को रान पर रख देता है। यहाँ दो एहतमाल है कि वो अपने अपनी ही रान पर रखता है और ये भी है कि उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रान पर हाथ रख दिए। अब ये जो बिल्कुल अजीब और हैरत अंगेज उसका बर्ताव साइल, ये क्यों है? जैसा कि आपको मालूम है कि ये जो आने वाला शख्स
कोई और नहीं हजरत जिब्रील अलैहि सलाम, और वो एक इंसानी शक्ल सूरत में आए। लेकिन वो इस तरह का बर्ताव इसलिए कर रहे हैं ताकि जितने भी वहां लोग हैं वो ताज्जुब में पड़ जाएं, और जब वो हैरत ज़दा हो जाएंगे तो सब की तवज्जो इस साइल की जानिब हो जाएगी और सब मुतवज्जे हो जाएंगे कि ये कौन शख्स है, क्यों आया है, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या बात कर रहा है। सभी लोग जो है वो फिक्रमंद मुतवज्जे होकर उनकी बातों को सुनने लगेंगे। और मकसूद यही था कि ये जो अब मुकालमा पेश होने जाने वाला है ये बहुत अहम तरीन है और जरूरत है इस बात की कि सहाबे किराम इन सवाल जवाब को याद रख लें। इसलिए ये कोशिश की गई कि बिल्कुल सहाबे किराम को अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया जाए, उनके कान और उनका दिमाग इस बातचीत के ऊपर मुकम्मल तौर पर लग जाए। चुनांचे शारीही ने लिखा है कि उसने एक अंदाज इख्तियार नहीं किया बल्कि ताज्जुब में जितना इजाफा हो सकता था उतना इजाफा किया कि इस तरह से एक ऐसे शख्स का, अजनबी का आ जाना ये खुद लोगों को मुतवज्जे करने के लिए काफी है। फिर उसका आकर बैठ जाना, ये आकर बैठने का जो अंदाज है ये अंदाज किसी मुहज्जब बा अदब शख्स का है, और यही जो है वो तालिब इल्म का अदब है कि उसको अपने उस्ताद के सामने अदब के साथ दो जानों बैठना चाहिए। और उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीबी हासिल की और बहुत करीब हो गया। ये भी जो है वो इल्म का अदब है कि जब हमें कोई बात पूछनी हो तो हमें उस शख्स से जिससे हम पूछना चाहते हैं उससे करीब होकर पूछना चाहिए ताकि उसकी बात को हम मुकम्मल तौर पर सुन सकें। ये ना हो कि हम दूर से पूछ रहे हैं और उसको बेचारे को जोर से आवाज देकर जवाब देना पड़े, ये अदब के खिलाफ। यहां तक तो उसकी बातें सारी अदब के मुताबिक। अब अगर रिवायत के वो अल्फाज लिए जाएं कि जिनमें ये है कि उसने अपने हाथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों पर रख दिए, ये किसी मुहज्जब शख्स के का तरीका नहीं है बल्कि ये तो देहातियों का और बद्दू लोगों का जो है वो ये तरीका है कि वो किसी के साथ जब बातचीत करते हैं तो उसके कंधे पकड़ लेते हैं, कभी बैठा हो तो उसके घुटनों को पकड़ लेते हैं और फिर बात करते हैं। तो गोया कि सहाबे किराम को ये हैरान करने के लिए, हैरत ज़दा करने के लिए ये बर्ताव इख्तियार किया ताकि सहाबे किराम की पूरी तवज्जो हासिल हो जाए। अब उसने सवालात किए। पहला सवाल कि अखबिरनी अनिल इस्लाम, कि इस्लाम के बारे में बताइए कि इस्लाम क्या है, इस्लाम की हकीकत के बारे में सवाल किया था। इस्लाम की हकीकत के बारे में जब सवाल किया तो जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांच चीजों को बयान किया। आपने फरमाया कि अन तशहद अल्ला इलाह इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व तुकीम अस्सलाह व तुती अज़्ज़का व तसूम रमदान व तहुज्जल बैत इन इस्तताअत इलैहि सबीला, के नंबर एक पर शहादतैन यानी दो गवाही, ये दोनों गवाही नंबर एक पर एक ही चीज शुमार होगी कि गवाही देना इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और गवाही देना इस बात की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल। नंबर दो पर नमाज, नंबर तीन पर जकात, नंबर चार पर रोजा और नंबर पांच पर हज। इन पांचों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की हकीकत में दाखिल किया, इस्लाम की हकीकत में दाखिल। देखो आगे का जो सवाल है वो ईमान का है, तो अब हम यहां पर एक बात अच्छी तरह से समझ लें कि ईमान और इस्लाम हकीकत के एतबार से दोनों अलग अलग चीज है। हम आमतौर पर ये समझते हैं कि ईमान और इस्लाम एक है, किसी शख्स को हम मुसलमान कहें या मुमिन कहें हमारे नजदीक कोई फर्क नहीं होता। सही भी है कि ऐसा कोई फर्क नहीं है कि जिसकी वजह से हम किसी को पुकारने के एतबार से फर्क है। हाँ, उसकी हकीकत के एतबार से फर्क है कि इस्लाम का ताल्लुक आमाल से है, इंसान के जाहिरी आज़ा से है, और ईमान का ताल्लुक दिल से है कि अगर कोई बंदा दिल से अल्लाह ताला को अपना रब मान ले और अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की खुदाई को तस्लीम कर ले, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मान ले, तो वो ईमान वाला है।
लेकिन जब तक वो नमाज, रोजा, जकात, हज और जबान से अपने ईमान का इकरार न करे वहां तक वो मुसलमान नहीं। तो यहां जब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सवाल किया इस्लाम के बारे में, तो आपने इन पांच चीजों को जिक्र किया, शहादतें और किसी तरह से नमाज, जकात, रोजा और हज। यहाँ एक छोटा सा सवाल हो सकता है कि इस्लाम में तो बहुत सारे अहकाम हैं और हर हर मौके के मुताबिक हमें अहकाम दिए गए हैं, तो इस्लाम की हकीकत में सिर्फ इन पांच चीजों को क्यों जिक्र किया गया? तो उसका जवाब हदीसीन ने ये दिया है कि देखो, शहादतें ये तो बुनियादी चीज है कि जब तक कोई शख्स गवाही नहीं देगा हम उसको मुसलमान तस्लीम नहीं कर सकते। अब उसके बाद जो है वो इबादात का नंबर आता है, तो इबादात जो है वो तीन तरह की होती हैं। इबादात में बाज इबादात वो हैं कि जो इंसान के सिर्फ बदन के जरिए से अदा हो जाती है, उसमें इंसान को अपना माल लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। नंबर दो पर इबादात की दूसरी किस्म वो है कि जिसमें इंसान का सिर्फ माल लगता है, उसको अपना बदन इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ती। और नंबर तीन पर वो है कि जिनमें बदन और माल दोनों इस्तेमाल होता है। तो यहाँ शहादतें के बाद जो चार चीजें हैं उनमें इन तीनों चीजों को लिया गया है कि नमाज ये वो इबादत है जो सिर्फ बदन से जो है वो अंजाम दी जाती है, इसमें इंसान का माल सर्फ नहीं होता। जकात वो इबादत है जिसमें सिर्फ माल इस्तेमाल होता है, बदन इस्तेमाल नहीं होता। रोजा ये वो इबादत है कि जिसमें सिर्फ बदन इस्तेमाल होता है, माल इस्तेमाल नहीं होता। जबकि हज वो इबादत है कि जिसमें बदन और माल दोनों इस्तेमाल होते हैं। तो इन तीनों किस्मों से चार इबादत को इस जुमले में लेकर ये बतला दिया कि इस्लाम मुकम्मल इत्तेबा का नाम है कि हर किस्म की इबादत जब हम अंजाम दे लेंगे तब जाकर कहा जाएगा कि हमने इस्लाम को इख्तियार किया है, वहां तक इस्लाम की हकीकत नाकिस और अधूरी है। ये पहली चीज हो गई। उसके बाद जो है वो हम आगे बढ़े तो दूसरा सवाल किया ईमान के बारे में, ईमान के बारे में। लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि देखो, जब पहला सवाल था तो वहां ये कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अंतशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। आपने वो पांच चीजें बयान की जिससे ये बात मालूम हो गई कि इस्लाम किस चीज का नाम है। सवाल हकीकत के बारे में था तो हकीकत के बारे में जवाब दिया गया, लेकिन जब ये सवाल किया जाता अखबिरनी अनिल ईमान, कि ईमान के बारे में, तो यहाँ सवाल ईमान की हकीकत के बारे में नहीं है कि ईमान किसको कहते हैं। इसलिए कि ईमान की हकीकत अहले अरब पर वाज़ह है कि अहले अरब हैं, अरबी बोलने वाले हैं, तो वो तो जानते हैं कि ईमान का सीधा साधा मतलब ये होता है कि हम दिल से मान लें, दिल से तस्लीम कर लें, जिसको तस्दीक-ए-कल्बी कहते हैं। तो ये तो बहुत वाज़ह है, लिहाजा इसके बारे में सवाल करने की जरूरत ही नहीं। तो जवाब देने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साइल की मुराद को मालूम कर लिया कि साइल जो है वो ये कह रहा, ये पूछना चाहता है कि मुझे ईमान किन चीजों के मुताल्लिक लाना है उसकी खबर दी। ईमान किसे कहते हैं वो नहीं, किन चीजों पर ईमान लाना है उसका, उसके बारे में सवाल कीजिए, उसके बारे में जवाब दीजिए। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छह चीजें जिक्र की। नंबर एक पर कि अन तुमीना बिल्लाह, कि तू अल्लाह पर ईमान ला। नंबर दो पर व मलाइकती, फरिश्तों पर, व कुतुबी किताबों पर, व रसूली रसूलों पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर, व तुमीना बिल कद्री खैरिही व शर्रिही, और तू ईमान ला तकदीर पर, अच्छी हो या बुरी। तो ये छह चीजें हैं और इन पर ईमान लाने के बारे में कहा गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये जवाब दिया तो वो साइल कहता है सदक तक कि आपने सच कहा। अब हमें यहाँ थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है कि ये जो छह चीजें हैं ये तकरीबन वही चीजें हैं जो हम आमतौर से मकतब में ईमान मुफसल में हम याद करते आते हैं
हमारे बच्चों को वो जबानी याद करवाई जाती है, लेकिन हम उसकी उसकी हकीकत को समझ नहीं पाते या वो हमारे जहन से निकल जाती है। ये बहुत अहम तरीन चीज है और इसके अंदर हमारे तमाम अकाइद को शामिल कर दिया गया है। जितने भी अकाइद हो सकते हैं वो इस एक सवाल के जवाब में आ गए कि इसमें अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, अंबिया और रसूलों पर ईमान लाना और आखिरत के दीन पर और तकदीर पर ईमान लाना, ये सारी बातों को जमा करते हैं। अब हम आम तौर से जब ये कहते हैं कि अल्लाह पर ईमान लाना, तो हम ये मान लेते हैं कि इसका मतलब यह है कि हम अल्लाह को अपना रब मान और अल्लाह को अपना माबूद मान और हम अल्लाह की इबादत, ये हमारा मतलब होता है और ये हमारी समझ होती है। हालांकि ये बड़ा वसीअ मजमून है, अगर मैं इस एक मजमून को बयान करना चाहूं तो उसमें बहुत ज्यादा वक्त लग सकता है। सही बात यह है कि अल्लाह पर ईमान लाना इसका मतलब ये होता है कि सबसे पहले नंबर हम अल्लाह के वजूद को तस्लीम, इसलिए कि इस दुनिया में वो लोग भी मौजूद हैं कि जो अल्लाह के वजूद का इनकार करते हैं, तो उनके मुकाबले में ईमान लाने का मतलब, अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब ये हुआ कि हम अल्लाह के वजूद को तस्लीम कि हाँ अल्लाह ताला मौजूद है और मौजूद भी कैसे, हमेशा से है और हमेशा रहे। और नंबर दो पर हम अल्लाह पर ईमान लाएं इस माना करके कि अल्लाह एक है और अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, तो अल्लाह की तौहीद पर ईमान ला। फिर नंबर तीन पर अल्लाह की जात में, अल्लाह की सिफात में और अल्लाह के हुक्म में किसी को शरीक न करना, ये जो है ये भी अहम तरीन बात है, इसलिए कि आज दुनिया में बहुत बड़ी तादाद में वो लोग मौजूद हैं कि जो किसी न किसी तरह से अल्लाह की जात में या अल्लाह की सिफात में या अल्लाह के हुक्म में गैरुल्लाह को शरीक करते हैं, लिहाजा वो अल्लाह पर ईमान लाने वाले न कहे जा सकते। अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब ये हुआ कि हम अल्लाह अल्लाह की जात में, अल्लाह की सिफात में और अल्लाह के हुक्म में किसी को शरीक न करें। नंबर दो पर यह कहा गया कि हम फरिश्तों पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान लाने का क्या मतलब हुआ, हम ये समझते हैं कि फरिश्तों पर ईमान लाने का मतलब ये कि हाँ ये मान ले हम कि फरिश्ते ये भी अल्लाह की एक मखलूक है और वो मौजूद है, ठीक है यहां तक तो बात सही है, लेकिन इतना ही मफहूम काफी नहीं, बल्कि फरिश्तों पर ईमान लाने का मतलब ये होता है कि हम ये माने कि जैसे फरिश्ते अल्लाह की मखलूक हैं और अल्लाह ताला ने उन्हें नूर से पैदा किया है, तो उनमें वो औसाफ को न जोड़ें जो उनकी शान के मुताबिक नहीं, यानी हम ये अकीदा रखें कि फरिश्ते अल्लाह की एक ऐसी मखलूक है कि जिसमें मुजक्कर और मुअन्नस नहीं, जिसमें कोई नर और मादा नहीं, इसलिए कि दुनिया में कुछ कौमें वो भी हैं कि जो मानती हैं कि फरिश्तों में बाज मुजक्कर हैं और बाज मुअन्नस हैं, तो ये जो है गलत बात है, हम अपना अकीदा सही रखें। और ये भी माने के फरिश्ते वो अल्लाह ताला के कामिल मुत्तबिअ है कि जो हुक्म उनको दिया जाता है वो उसको कर गुजरते हैं और उस काम को करने में वो किसी से डरते नहीं है और ना ही किसी किस्म की उसमें खयानत करते हैं। दुनिया में वो कौमें भी मौजूद है कि जिन्होंने फरिश्तों पर इल्जाम लगाया कि उन्होंने अल्लाह के अहकाम पहुंचाने में खयानत की और रॉन्ग नंबर लगा दिया कि हजरत अली पर जाना चाहिए था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो अहकाम पहुंचा गए और उनको नबुवत दे गए, अलियाज़ु बिल्लाह। तो हम ऐसे बातिल अकाइद से अपने आप को पाक रखें। ये फरिश्तों पर ईमान लाने का मतलब होता, रसूलों पर ईमान लाने का मतलब ये है कि हम ये अकीदा रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की हिदायत के लिए जितने अंबिया अलैहिस्सलाम को मबऊस किया, हर नबी अपने अपने वक्त में हक पर था और हम उसको अल्लाह का नबी मानते हैं और तस्लीम करते हैं। जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम हमें तादाद यकीनी तौर पर मालूम नहीं,
कि इतने ही आए, इसलिए हमें किसी भी फिगर को मानने की जरूरत नहीं है कि हम किसी खास फिगर को माने कि 1,24,000 या 2,24,000। हम ये कहें कि जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ने मबऊस फरमाए हैं तो हम उन पर ईमान लाते हैं। खामखा की एक बहस ये भी छेड़ दी जाती है कि हमारे हिंदुस्तान में कोई नबी आया या नहीं, या फलां नबी था या नहीं। हमें इस बहस में पढ़ने की जरूरत नहीं। हम बस इतना कहें कि अल्लाह के जितने भी नबी हैं हम उन तमाम पर ईमान लाते हैं और ये अकीदा रखते हैं कि हर नबी अपने अपने वक्त में वो हक पर था और वो वाजिबुल इत्तेबा था। अब हमारे पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास नई शरीयत लेकर आए हैं। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं और आपकी इत्तेबा और आपकी इताअत करते हैं। ये मतलब हुआ रसूलों पर ईमान लाने का। नंबर 5 पर पांचवी चीज बयान की कि हम यौमुल आखिर पर यानि कयामत के दिन पर ईमान लाएं। कयामत के दिन पर ईमान लाने का क्या मतलब है? कयामत के दिन पर ईमान लाने का मतलब यह है कि हम ये ईमान लाएं कि हमें एक न एक दिन मरना है और मरने के बाद दोबारा हमें जिंदा किया जाएगा और हमें दोबारा जिंदा करके अल्लाह तबारक व तआला हमसे हमारी जिंदगी के बारे में सवाल जवाब करेंगे और हमें अपने नेक कामों के बदले में हमें नेमतों से नवाजा जाएगा, जन्नत की नेमतें हमें दी जाएगी। और अगर हम कसूरवार पाए गए और अल्लाह ने अगर हमें माफ नहीं किया तो अल्लाह ताला हमें जहन्नम की सजा भी दे सकते हैं। ये हम ईमान रखें और ये ईमान हमारे लिए जरूरी है कि कयामत जरूर भी जरूर आएगी और ये भी जरूरी है कि हम ये भी अकीदा रखें कि हमें दोबारा जिंदा किया जाएगा। इसलिए कि आज दुनिया में बहुत सारी अकवाम ऐसी हैं कि वो ये मानती हैं कि बस ये जो जिंदगी है वही जिंदगी, एक बार मर गए उसके बाद दोबारा जिंदा होना नहीं। हम अपने आप को इस बातिल अकीदे से पाक रखें और ये अकीदा रखें कि कयामत जरूर आएगी और हमें मर कर दोबारा जिंदा होना है और जिंदा होकर पूरी जिंदगी का हिसाब देना है। और ये भी अकीदा रखें कि जन्नत भी हक है, जहन्नम भी हक है, मैदान महशर भी हक है और आमाल का तोला जाना ये भी हक है। इसलिए कि आज बहुत सारे लोग, बल्कि मुसलमानों में ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो जन्नत और जहन्नम का बसावकात हिसाब व किताब का मजाक उड़ाते हैं और उसका इनकार कर देते हैं। छठी चीज जो है वो बहुत अहम और बहुत मुश्किल कि हम तकदीर पर ईमान लाएं। तकदीर पर ईमान लाने का क्या मतलब? ये बड़ा नाजुक मसला है। हम इसको समझने में बसा औकात उलझ जाते हैं। बहुत आसान सी तशरीह आपकी खिदमत में पेश करता हूं। तकदीर पर ईमान लाने का मतलब ये होता है कि हम चार चीजों को समझ लें। नंबर 1 पर इल्म, यानी हमारा अकीदा ये होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला को हर चीज का इल्म है, जो भी चीज हो चुकी है, जो हो रही है और जो आइंदा होगी, अल्लाह तबारक व तआला को पहले से हर चीज का इल्म है। ये एक पर। नंबर 2 पर किताबत, हम ये ईमान रखें और ये अकीदा हो हमारा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज को लिख दिया है। जो कुछ दुनिया में होने वाला है अल्लाह ताला ने उसे पहले से लिख दिया है, लिहाजा वही होता है जो लिखा हुआ होता है। नंबर 3 पर तीसरी चीज ये वो है मशीयत। मशीयत का मतलब ये होता है कि हम ये ईमान रखें कि दुनिया में जो कुछ अच्छा होता है या बुरा होता है वो अल्लाह की मशीयत ही से होता है। अल्लाह की मशीयत के बगैर किसी दरख्त का पत्ता नहीं हिल सकता और कोई इंसान अपने मुंह से एक लफ्ज नहीं निकाल सकता। और नंबर 4 चौथी चीज है वो तखलीक। हम इस बात पर अपना ईमान रखें कि हर चीज को अल्लाह ताला ही ने पैदा किया, चाहे वो अच्छी हो तो उसके पैदा करने वाले भी अल्लाह है और बुरी है तो उसको पैदा करने वाले भी अल्लाह है। सेहत ये भी अल्लाह ने पैदा की है, बीमारी इसको भी अल्लाह ताला ही ने पैदा किया है,
तो इन चार चीजों पर जो है वो हम ईमान। लेकिन जब हम इन चारों चीजों को समझते हैं तो एक शुबा हमारे जहन में आता है और बसा औकात ये शुबा जो है वो हमारे दिलों में डाला जाता है, तो हम उसको भी दूर करते चले। ये शुबा तकदीर के बारे में हमारे सामने कभी लाया जाता है कि जब पहले ही से हर चीज लिखी हुई है और वही होना है जो लिखा हुआ है, तो फिर आदमी को गुनहगार क्यों करार दिया जाता है, और फिर दुनिया में उस पर क्यों सजा रखी गई और आखिरत में उस पर क्यों सजा रखी जाएगी। मसलन कोई आदमी किसी को कत्ल करता है तो कत्ल होने वाले की तकदीर में लिखा था कि उसको कत्ल होना है, और कत्ल करने वाले की तकदीर में लिखा था कि ये कत्ल करने वाला है। अब कत्ल करने वाले ने कत्ल कर दिया तो उसमें उसका क्या कसूर है, वो तकदीर में लिखा था तो अब उसको तो कत्ल करना ही था, वो ना चाहता तब भी उसको कत्ल करना पड़ता, और मकबूल चाहे जितनी कोशिश कर ले उसको तो कत्ल होना ही था, तो अब दुनिया में उससे किसास क्यों लिया जाता है और आखिरत में उस पर सजा क्यों रखी गई। ये एक बहुत बड़ा जो है वो सवाल रखा जाता है, लेकिन उसका बहुत आसान सा जवाब मैं देता हूँ, फिर मिसाल से उसको समझाता हूँ। उसका जवाब यह है कि देखो, ये तकदीर जो है वो अल्लाह ताला ने लिखी और वही होना है जो तकदीर में लिखा, लेकिन किसी भी बंदे को अपनी तकदीर से आगाह नहीं किया गया, उसको बताया नहीं गया कि ये जो है वो तेरी रोजाना की टू डू लिस्ट है और ये जो है वो है ये टाइम टेबल है और इसके मुताबिक तुझे काम करना है। नहीं, बल्कि उसको तकदीर से नावाकिफ रखा गया और उसको अब आमाल का मुकल्लफ बनाया गया, सही बातें भी बतलाई गई और गुनाह के काम भी बतलाए गए, और उसको आगाह किया गया कि अगर तू सही काम करता है तो उस पर तुझे अजर व सवाब मिलेगा, और अगर तू गुनाह के काम करता है तो उस पर तुझे सजा मिलेगी। अब बंदा जो काम करेगा तो उस पर उसके लिए जजा और सजा का फैसला होगा, और वो करता वही है जो उसकी तकदीर में लिखा है, अल्लाह ताला पहले से जानते हैं इसलिए लिखा है। अब एक मिसाल से समझ लो, एक वाकया जो है वो एक वाकया है, और इस वाकये से हमें बहुत आसानी से तकदीर का मसला जो है वो समझ में आ जाएगा कि एक बड़े मालदार साहब थे, उनका बाग था अंगूर का। कुछ दिनों में उन्होंने महसूस किया कि रोजाना मेरे बाग में से अंगूर जो है वो चोरी हो रहे हैं, तो उन्होंने अपने नौकर को कहा कि तुम निगरानी करो और देखो कौन चोरी करता उसको पकड़ो। तो वो जो बाग का मालिक था उसने निगरानी की और छुप कर बैठ गया, देखा कि एक शख्स आया और उसने अंगूर का बड़ा खोशा जो है वो तोड़ लिया, तो जाकर उसको पकड़ लिया कि तू चोरी क्यों करता है, अब मैं तुझे मेरे मालिक के पास ले जाऊंगा। तो वो जो चोर था वो बहुत पढ़ा लिखा था, उसने कहा कि देख मेरी तकदीर में लिखा था कि मुझे ये अंगूर चुरा कर खाने, तो मैंने चोरी कर लिए, अब मैं क्या कर सकता हूँ, मेरी तकदीर ही में चोरी करना लिखा था तो मैंने कर ली, उसमें मेरा क्या कसूर है। अब वो बेचारा जो बाग का माली था वो जाहिल था, इतनी मजबूत दलील सुनकर जो है वो डर गया और बैठ गया। मालिक ने पूछा कि क्या चोर पकड़ा, कहाँ पकड़ा तो था लेकिन उसने ऐसा जवाब दिया तो मैंने छोड़ दिया। क्या जवाब दिया था, तो पूरा जवाब नकल किया। तो वो जो मालिक था वो भी चकरा गया कि ये क्या बात है, अब कैसे इसको पकड़ा जाए। तो उन्होंने एक काम किया कि चलो हम किसी आलिम से जो है वो इसके बारे में पूछते हैं। आलिम के पास गए और उनको सारा वाक्य सुनाया कि इस तरह से चोरी हो रही है, हमने निगरानी की चोर पकड़ा, तो अब चोर जो है वो ये जवाब देता है, तो अब क्या इसका हल निकाले। आलिम ने कहा ठीक है फिर निगरानी करो, जब वो चोर पकड़ा जाए तो मुझे बुला लेना। फिर निगरानी की गई, वो तो चोर आया वापस और उसने फिर जो अंगूर का खोशा तोड़ा उसको पकड़ लिया, तो वो फिर वही जवाब दे रहा है कि मेरी तकदीर में चोरी करना लिखा था तो मैंने चोरी की, अब उसमें मेरा क्या कसूर है। तुम्हारी तकदीर में लिखा था कि तुम्हारे बाग से ये अंगूर चोरी हो जाएंगे, हो गए, उसमें मेरा क्या कसूर है। तो उन्होंने पकड़ लिया उसको और फौरी तौर पर उन आलिम को बुलाया। उन आलिम ने आकर कहा कि इसको पहले बांध दो दरख्त के साथ और उसको कोड़े लगाओ। अब उसको कोड़े लगे तो वो चिल्लाने लगा कि भाई मेरा क्या कसूर है, मुझे क्यों मारा जा रहा है। तो उस आलिम ने कहा कि तेरी तकदीर में लिखा था कि तू अंगूर चुराएगा, इनकी तकदीर में लिखा था कि इनके बाग से अंगूर चोरी किए जाएंगे,
वो भी हो गया, लेकिन क्या तुझे मालूम नहीं तेरी तकदीर में ये भी लिखा था कि एक दिन तू पकड़ा जाएगा, तू पकड़ा गया, एक दिन तुझे मारा जाएगा, तुझे मारा जा रहा है। अब हमें मालूम नहीं कि कब तक मारा जाना है, जब अल्लाह कहेंगे अब छोड़ दो तो हम छोड़ देंगे। तो वो कहा कि भाई मैं माफी चाहता हूं, अब आइंदा ऐसा नहीं करूंगा। तो देखो इस वाक्य से, इस लतीफे से ये बात वाज़े हो गई कि किसी की तकदीर से किसी को आगाह नहीं किया गया है, लिहाजा हमें जो रास्ता दिखलाया गया उसके मुताबिक अमल करना है। सही अमल करेंगे तो हमें उस पर जन्नत मिलेगी, गलत करेंगे तो उस पर जहन्नम मिलेगी। ये दो सवाल हुए। तीसरा सवाल जो है वो ये किया कि अंतुखबिर फअखबिरनी अनिल एहसान, कि आप मुझे एहसान के बारे में बतलाइए। एहसान का मतलब होता है कि काम को सही ढंग से अच्छे तरीके से अंजाम दे, ये माना होता है। लेकिन यहाँ पर ये मुराद नहीं, यहाँ पर तो ये मुराद है कि हम इबादात को किस तरह से अंजाम दें, इबादात में इखलास कैसे पैदा हो, ये असल मुराद है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके दो दर्जे बयान कि अन तअबुद अल्लाह कअन्नक तराह फइन लम तकुन तराह फइन्नहु यराक, कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। फइन लम तकुन तराह, अगर तुम ना देख रहे हो तो वो तुम्हें देख रहा है। ये एहसान के यानी इखलास के दो दर्जे बतलाए कि जब हम कोई भी अमल करें, ये नहीं कि इसका ताल्लुक जो है वो नमाज के साथ, बल्कि इसका ताल्लुक हर हर अमल के साथ है, हर हर अमल के साथ है, चाहे वो नेक हो या बुरा हो। हम जब वो काम कर रहे हैं तो हमें इस बात का इस्तेहजार होना चाहिए कि हम अल्लाह को देखें, ये बहुत आला दर्जा है। और दूसरा दर्जा उससे कम का है, वो है कि अल्लाह हमें देख रहा है। हकीमुल उम्मत हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पहला दर्जा जो है वो बहुत आला है, और वो खास करके अंबिया अलैहिम सलाम को हासिल होता है कि वो दोनों जानिब से रूयत होती है कि अल्लाह ताला बंदों को देख रहे हैं और बंदे अल्लाह को देख रहे हैं। तो ये तो खास करके मकाम अंबिया अलैहिम सलाम को और मुकर्रबीन को हासिल होता है। और दूसरा जो है जिसमें रूयत एक ही जानिब से है कि बंदे तो अल्लाह को देखने से कासिर हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को देख रहे हैं, ये आम उम्मत का हाल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीका बतला दिया इखलास को पैदा करने का। उसके बाद चौथा सवाल किया कि फअखबिरनी अनिस्सा, के कयामत के बारे में मुझे बतलाई। ये सवाल कयामत के वक्त के बारे में था कि कयामत कब आएगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि मल मसूल अनहा बिअअलम मिन السائل, के जो मसूल है यानी कयामत के बारे में जो पूछा गया है, तो मैं साइल से सवाल करने वाले से ज्यादा नहीं जानता। यहाँ मुहद्दिसीन किराम ने एक लतीफ बात बयान की है, वो भी बड़ी समझने की, कि कयामत के वक्त के बारे में पूछा गया था कि कयामत कब कायम होगी। जाहिरी बात है कि न नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं और न हजरत जिब्रील जानते हैं और न इंसानों में कोई और जानता है कि किस वक्त में कयामत कायम होगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसरन ये भी तो कह सकते थे कि ला अदरी, मैं नहीं जानता हूँ। लेकिन आपने ये नहीं कहा कि ला अदरी, मैं नहीं जानता हूँ, बल्कि ये कहा कि जो मसूल है जिस चीज के बारे में पूछा गया है, तो मैं साइल से ज्यादा जानने वाला नहीं। ये जवाब क्यों दिया कि देखो अब तक जितने भी सवालात आए, तो हर सवाल का जवाब मिलने पर जो साइल है यानी हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम वो तस्दीक कर रहे कि सदक था, आपने सही जवाब दिया। तो इससे जो सहाबे किराम हैं वो ये बात समझ रहे हैं कि ये जो साइल है वो सवाल जरूर कर रहा है, लेकिन इस सवाल का जवाब उसको पहले से मालूम है, इसलिए वो क्या कर रहा है, तस्दीक कर रहा। अब ये सिलसिला चलते चलते जब कयामत पर आता और ये होता कि कयामत के बारे में आप बतलाइए, और आप कह देते कि मैं नहीं जानता, तो सहाबे इकराम ये समझते हैं कि जिब्रील को तो मालूम है लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انداز کو بدل دیا, جس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ جو سائل ہے وہ جتنا جانتا ہے میں بھی اتنا ہی جانتا ہوں, کہ قیامت قائم ہونے والی وہ بھی جانتا ہے میں بھی جانتا ہوں, لیکن کب کس وقت قائم ہوگی نہ وہ سائل جانتا ہے نہ میں جانتا ہوں. تو اس کے بعد سوال کیا, پانچواں سوال کہ اب مجھے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بتلائیے, فاخبرنی عن اماراتھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نشانیاں جو ہے وہ بیان کی کہ ان تلد الامۃ ربتہا, کہ باندھیے اپنی مالکاؤں کو جنیں گی. کیا مطلب ہے اس کا؟ تو اس کا مطلب یہ محدثین نے بیان کیا ہے کہ اولاد میں نافرمانی بڑھ جائے گی, اولاد میں نافرمانی بڑھ جائے گی. کہ عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ جو مائیں ہیں وہ خدمت لیتی ہیں اور اولاد خدمت کرتی ہیں, لیکن یہ نافرمانی بڑھتی بڑھتی اس درجے کو پہنچ جائے گی کہ اولاد اپنے والدین سے خدمت لے گی. کہ ان تلد الامۃ ربتہا, کہ جیسے کوئی سیٹھانی ہو اور وہ اپنی نوکرانی اس کو حکم دے کہ فلاں کام کر دے فلاں کام کر دے فلاں کام کر دے, اور وہ دوڑ دوڑ کر کام کر رہی ہو, تو ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت بالکل قریب ہو جائے گی کہ بیعین ہی یہی برتاؤ بیٹیاں اپنی ماؤں سے کریں. اور آج ہم وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ وقت جو ہے وہ آ چکا ہے کہ اولاد میں والدین کی نافرمانی, بلکہ والدین کے ساتھ ناروا سلوک اور ان پر ظلم و زیادتی, بسا اوقات قتل کر دینے تک کے واقعات رونما ہو رہے ہیں. دوسری علامت بتلائی, وَأَن تَرَ الْحُفَاةَ الْعُرَاةَ الْعَالَةَ رِعَاءَ يَتَطَاوَلُونَ فِي الْبُنْيَانِ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوسری نشانی یہ ہے کہ ننگے پاؤں ننگے بدن تنگ دست بکریوں کے چرواہے بلند و بالا عمارتوں کی تعمیر فخر کریں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عجیب و غریب بات جو ہے وہ بیان کی ہے کہ ایسا انقلاب آ جائے گا کہ جو لوگ ظاہری اعتبار سے ننگے بدن ہیں, یعنی ان کو اپنا بدن چھپانے کے لیے کپڑا نہیں مل رہا, اور وہ ننگے بدن ننگے پاؤں ہیں, اور وہ پیشے کے اعتبار سے گھٹیا پیشہ اختیار کیے ہوئے ہیں, لیکن ان کے پاس مال کی اتنی کثرت ہو جائے گی کہ وہ اپنا مال عمارتوں کو بلند و بالا عمارتوں کو بنانے میں خرچ کریں گے اور اس پر ایک دوسرے کے سامنے فخر کریں گے. اب یہ بھی جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ زمانہ بھی آ چکا ہے. اگر دیکھا جائے حالات کے اعتبار سے تو یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے, اس کی مختلف صورتیں ہیں. ایک تو صورت یہ ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ وہ لوگ کہ جو کسی زمانے میں دیہات میں رہتے تھے, کسی زمانے میں ان کے پاس رہنے کے لیے مکان نہیں تھے, اور وہ بے سرو سامانی کی حالت میں جو ہے وہ رہتے تھے, ان کے پاس پہننے کے لیے کپڑا نہیں, فقر و فاقے کے حالات میں تھے, لیکن انہوں نے اپنا گاؤں چھوڑ دیا, شہروں میں آ گئے, کاروبار شروع کیے, ان کے پاس مال و دولت بڑھتی چلی گئی, اور آج جو ہے وہ بلند و بالا عمارات بنا رہے ہیں. آج ہم ایسے لوگوں کو خوب اچھی طرح سے جانتے ہیں پہچان. تو ایک صورت یہ ہے, اور دوسری بڑی عجیب و غریب صورت جو آج ہمارے سامنے ہے لیکن آج ہم اس کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں, یہ قیامت کی نشانی ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ بھکاری بھیک مانگنے والے ہیں, کہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ بھیک مانگ رہے ہیں, ان کے پاس جو ہے وہ کپڑے نہیں ہیں, پھٹے پرانے کپڑے ہیں, اور بھیک مانگ رہے ہیں, لوگوں سے مانگ مانگ کر کھا رہے ہیں, کھانے کے لیے نہیں. لیکن جب یہ مرتے ہیں, بسا اوقات ان کی زندگی میں ان کا راز فاش ہو جاتا ہے, تو پتا چلتا ہے کہ کروڑوں روپیہ ان کے بینک میں جمع ہے. بسا اوقات ان کے پاس جو ہے وہ ان کا پاس پورا ریکارڈ ہوتا ہے, ایک نہیں کئی لوگ جو اس میں شریک ہوتے ہیں, اور بڑے بڑے انہوں نے مال جمع کیا ہوتا ہے اور اس کو انویسٹ کیا ہوا ہوتا ہے. تو آج وہ زمانہ ہے کہ ایسے لوگ جو ظاہر میں ہمیں پھٹے پرانے کپڑوں میں فقر و فقیر کی حالت میں نظر آتے ہیں, لیکن وہ بڑی عمارتوں کو بنانے میں فخر محسوس کرتے ہیں. اور دیکھا جائے عرب ممالک کا اگر جائزہ لیا جائے تو یہ حالات ہمیں سامنے نظر آئیں گے کہ کسی زمانے میں وہ لوگ جو بدو کہلاتے تھے, آج وہ سلطنت پر اور سیاست پر غالب آ چکے ہیں, اور غالب آ کر
कोई अच्छा काम नहीं, बस एक दूसरे के मुकाबले बुलंद बाला इमारात बनाने में अपनी अपनी माल अपनी दौलत सर्फ कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बयान किया था वो बिल्कुल सच साबित हुआ। फिर ये सवालात का सिलसिला खत्म हुआ, फरमाते हजरत उमर कि वो शख्स उठे और चले गए, लेकिन मैं तो अभी उसी सोच में डूबा रहा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज दी, या उमर अतद्री मन साए, क्या तुम जानते हो कि वो साइल कौन थे? हजरत उमर ने जवाब दिया, अल्लाह व रसूलहु आलम। ये आम तौर से सहाबे इकराम का जवाब होता था, ये नहीं कहते कि नहीं मुझे मालूम नहीं, बल्कि कहते थे अल्लाह व रसूलहु आलम, कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फइन्नहु जिब्रील अताकुम युअल्लिमुकुम दीनकुम, कि वो जिब्रील थे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ऐसी हैयत इख्तियार की थी कि शुरू से लेकर अब तक खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पहचान नहीं पाए कि ये कौन है। आखिर में पता चल गया कि ये तो जिब्रील है, और आने का मकसद ही बयान कर दिया कि वो तुम्हारे पास आए थे, युअल्लिमुकुम दीनकुम, कि वो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे। यहाँ चारहीन ने बड़ा अजीब नुक्ता बयान किया है कि देखो कुल या अय्युहल काफिरून को जब पढ़ते हैं तो आखिर में आयत है लकुम दीनुकुम वलियदीन, काफिरों को कहा जाता है कि तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। यहाँ ये नहीं कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अताकुम जिब्रील युअल्लिमुकुम दीनी, कि वो तुम्हें मेरा दीन सिखाने आए थे, नहीं बल्कि कहा तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। ये इसलिए कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सहाबा के बाद में आने वाले जितने भी लोग हैं उनको ये बात पता चल जाए कि दीन सीखना होगा तो सहाबा से सीखना। दीन इस्लाम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की जानिब मंसूब कर दिया, और खुद कुरान ने भी सहाबा इकराम को ईमान का मेयार बनाया है कि तुम ईमान लाओ इन लोगों जैसे, यानी सहाबा इकराम जैसा। तो मालूम हुआ कि हम दीन वो इख्तियार करेंगे जो सहाबा इकराम से हमें मिला है, वही दीन को हमें इख्तियार करना होगा। अल्लाह तबारक व तआला इस हदीस जिब्रील से जो फवाइद हासिल हुए, जो सारी तफसीलात हमारे सामने आई, अल्लाह तबारक व तआला हमें उसे जिंदगी में उतारने की तौफीक अता फरमाए और उस पर अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। नसीम अहमद मोहम्मद मंसूर ये बीमार हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें शिफाए कामिला आजिला मुस्तमिरा दाइमा अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما سعادك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم فانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الہ العالمین و اکرم الاکرمین و ارحم الراحمین ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما، ہر قسم کے گناہوں سے ہمیں پاک صاف فرما، گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں بٹھا دے اور اپنی طاعت کی رغبت ہمارے دلوں میں بٹھا دے، اپنا مطیع اور فرما بردار بندہ بنا لے۔ الہ العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، الہ العالمین اس حدیث کے اندر جو جو احکام تیری جانب سے ملے ہیں ان تمام پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین ہمیں درجہ احسان بھی عطا فرما اور وہ اخلاص عطا فرما کہ جس سے عبادتوں کا لطف دوبالا ہو جاتا ہے، الہ العالمین اس اخلاص کے درجے کو حاصل کرنے کی سعادت ہمیں نصیب فرما، الہ العالمین جل از جل اس وبا کو اس دنیا سے ختم فرما اور تیرے بندوں کی اس وبا سے مکمل حفاظت فرما، الہ العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما، جو مرحومین ہیں ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات بلند فرما، جو اب تک اس وبا سے محفوظ ہیں تو نے بچائے رکھا ہے آئندہ بھی